नमस्कार। जय जगन्नाथ, जय साईराम। एक बहुत बड़ा इनफॉरमेशन आपण मान जे वर्तमान जहाँ सहित कथा हेले आपण शुणुवे थंडा ज्वर काश। तो जो मान को काश हो मन रखु जो मान को काश हो काश दी प्रकार गोटे हूँ सुखिला काश आ गोटे हूँ कफ सहित काश। तो जो मान को सुखिला काश हो माने घरे थिबा हलदी हलदी गुंड टिके पाटिरे दियंतु एवं ताकू धीरे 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 ढोकिया पई चेष्टा करंतु। देखिबे आपनकर काश कमिबो। जनको सुखिला काश होउची आ ये प्रक्रिया दिन रे थरे दी थरे आपन करंतु। कंटिन्यूअसली 3 दिन करंतु, काश कमी जीवो। ता सहित जो मान को काशरे कफ रोचे आपन कौन करंतु, गोटे चामच अदा रस ता सहित गोटे चामच महू मिसई ताकू दिन को 2 थर सेवन करंतु। 3 ରୁ 4 दिन सेवन करंतु। देखिबे आपनकर कफ गुड़िक बाहर एवं किछि कफ मध्य तरली जीव, आपनकर काश मध्य कमी जीव। तो वर्तमान जो सीजन में जो प्रॉब्लम रोचे, जो साधारणतः जो काश कफ रोचे, तेणु निश्चित भाव में आयुर्वेदर ये पद्धति आपण माने मानिबे एवं जदि यह आपण काम रे आसुची आपण परिवार वर्ग को मध्य आपण शेयर करिवे, से जानिबा दरकार। नमस्कार। जय जगन्नाथ, जय साईराम।